नमस्कार दोस्तों। आजकल मैं वीडियो नहीं बना पा रहा हूँ तो तबीयत ख़राब था और गले भी बैठा हुआ था दोस्तों, इसीलिए मैं वीडियो नहीं बना पा रहा था। और दिल्ली में सर्दी भी बहुत ज़्यादा है तो इसीलिए मैं वीडियो नहीं बना रहा पा रहा था दोस्तों। और दोस्तों माइंड में सोच रहे हैं कि घर से कहीं निकल नहीं पा रहे हैं और ठंडी बहुत ज़्यादा है दोस्तों। और ठंडी की वजह से मैं कहीं जा नहीं पा रहा था दोस्तों। और दूसरी बात है कि कहीं कुछ घर से 2-3 दिन तो इतना ज़्यादा तबीयत ख़राब हो गया दोस्तों कि क्या कर सकते हैं। अब गला बैठा हुआ था, पूरा सर्दी खांसी पकड़ रखा था। पता नहीं दोस्तों, मौसम चेंज हो गया इसीलिए सर्दी खांसी पकड़ा है, क्या किया है ये बात पता नहीं दोस्तों। इसलिए मैं वीडियो नहीं बना पा रहा था। तो फिर मैं सोचा कि कुछ मतलब कि आप लोग को भी मैं बताऊं कि प्रॉब्लम क्या है। और बहुत ज़्यादा ठंडी भी है और बाहर दोस्तों बाहर निकलते हैं शरीर ठंडा हो जाता है तो दोस्तों खांसी बहुत ज़्यादा हो जाता है दोस्तों। इसी की वजह से मैं थोड़ा सा वीडियो नहीं बना पा रहा था। और कल मैं दवाई लाया था दोस्तों, तो खांसी की दवाई लाया हूँ और खाया हूँ तो थोड़ा कुछ दोस्तों आज आराम हुआ है। तो इसीलिए मैं सोचा दोस्तों कि वीडियो बनाऊं। और चाय दोस्तों, चाय पी रहा हूँ कड़ा बना के, थोड़ा लाल चाय। तो दोस्तों उससे थोड़ा सा आराम हो जाता है, थोड़ा शरीर में थोड़ा सा गर्मी गर्मी से चला जाता है दोस्तों। और दोस्तों दिन भर में दोस्तों 2-3 बार चाय पी रहा हूँ, थोड़ा काढ़ा जैसा बना के देख लो। इसमें डाले हैं दोस्तों काली मिर्च, और ज़्यादा अक्सर करके काली मिर्च और थोड़ा अदरक के पाउडर डाले हैं। और दोस्तों ऐसे सोच रहे हैं कि थोड़ा गला में जितना गरा ज़्यादा होगा तो थोड़ा ठीक लगने लगता है, इसीलिए मन में थोड़ा ठीक लगता है गला में। और है क्या तो बेटा, हेलो हेलो बेटा, देखो ठंडी में कहीं नहीं गया है। ऋषिका नाम है इनका। क्या नाम है? ऋषिका। क्या नाम? ऋषिका। हेलो ऋषिका नाम रखे हैं। और सही से अभी ऋषिका नाम रही थी कि पता नहीं। दोस्तों चाय बन गया है, चाय के साथ बिस्किट खा रहे हैं दोस्तों। चावल दोस्तों खाने से क्या हो जाता है, थोड़ा गले में ज़्यादा दर्द हो जाता है। इसीलिए दोस्तों चाय थोड़ा गले में कावा जो बनाते हैं तो पीने से क्या होता है, गले में थोड़ा सा आराम हो जाता है। और दोस्तों चावल ज़्यादा मतलब ठंडा होता है, इसलिए चावल थोड़ा कम खाते हैं। इसीलिए दोस्तों थोड़ा भूख भी लग रहा है, तो इसीलिए मतलब एक बिस्किट भी थोड़ा हो जाए और चाय भी हो जाए। इस दोस्तों सोच रहे हैं दोस्तों अब देखो कब तक ठीक होता है दोस्तों। गुड़िया का नाम है आरोसी दोस्तों, आपको बता नहीं पाए थे। इसका मम्मी है जो बाद में बताती है। अब भूल जाती है क्या नाम है। दिन भर में दोस्तों 4 बार बोलेगी, तब हो सकता है याद रहेगा। मैं भी भूल जाता हूँ दोस्तों क्या बोलो उनको। दोस्तों दोस्तों देखो देखो गुड़िया रानी पूरा ठंडी हो गई, पेशाब कर दी। इसका डायपर गीला हो गया है, अभी डायपर चेंज किया है। क्या? देखो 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 कपड़ा चेंज कर रहा है।
ठंडी बहुत ज़्यादा है, कपड़ा पहनेगा। गीला बहुत करती है, सुसु भी बहुत करती है। हंस रही है, देख रहे हो, देखो देखो देखो, हंस रही है, देखो। बहुत खुश हो जाता है दोस्तों कैमरा देख के। हेलो बोल दो बेटा, हेलो, हेलो बोलो बेटा, हेलो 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 बोलो, हेलो बोल दो बेटा, हेलो हाय बोलो। कर दो, हाय कर दो गुड्डू, हाँ, हाय, हाय हाय करो, करो, हाय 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 ऐसे कर करो, दो। हाय। बोलने की कोशिश कर रहा है दोस्तों, बोलने की कोशिश कर रहा है दोस्तों। और थोड़ा दिन में बोलने लगेगी। अभी इनका 20 तारीख को क्या महीना होगा? 20 तारीख को दोस्तों 4 महीना हो जाएगा इनका। तो पता नहीं दोस्तों कितने दिन में। फोर देख के हो अभी जाएगी, थोड़ा थोड़ा उल्टने लगता है, कितना दिन में उल्टते हैं। फोर देख के हो जाएगी, फोर देख के। अरे क्या बोली? बोलो बोलो, कुछ बोलने की कोशिश कर रहे हैं। फोटो क्या होगा? फोर देख के। चार महीना हो जाएगी। फिर अपने फुआ के शादी में जाएंगे। ठीक है दोस्तों, आज इतनी ही वीडियो मैं बना आप लोग से मैं आप लोग भी सोच रहे होंगे कि वीडियो नहीं डाल रहा है, तो इसलिए आज छोटा सा मैं वीडियो डाला था दोस्तों। आप लोग अगर मेरा वीडियो अच्छा लगता है दोस्तों तो लाइक और सब्सक्राइब करना दोस्तों। गाँव जाऊंगा दोस्तों तो फिर आप लोग के मतलब अपना गांव दिखाऊंगा, और गांव तरफ का वीडियो दिखाऊंगा, और अपने क्षेत्र के वीडियो बना के दिखाऊंगा दोस्तों। कि हमारे क्षेत्र तरफ कैसा है, कितना गरीब रहते हैं, कैसा रहते हैं, आदिवासी घर सब कैसा रहता है, आप लोग को दिखाऊंगा कि उधर के शादी के कल्चर क्या कैसे होता है, नहीं होता है। तो अभी टाइम है दोस्तों थोड़ा, उसके बाद में दिखाऊंगा दोस्तों। तब तक आज इतनी ही वीडियो बनाते हैं दोस्तों। जय हिंद,